क्या आपने कभी 10 मिनट में जमीन पर पहुंचने वाली बारिश का एक्सपीरियंस किया? अमेज़न जंगल में आपका स्वागत है। यह जंगल इतना विशाल है कि इसमें यूनाइटेड किंगडम जैसे 23 देश समा सकते हैं। 55 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला यह जंगल ग्रीन एनाकोंडा जैसे खतरनाक जीवों का घर है। हम जो सांस लेते हैं उसका 20% हिस्सा अमेज़न रेन फॉरेस्ट से ही आता है। यहाँ साल भर बारिश होती रहती है और जंगल इतना घना है कि बारिश की बूंदों को जमीन तक पहुंचने में 10 मिनट लग जाते हैं। अमेज़न जंगल में 16,000 पेड़ पौधों और 300 से अधिक अजीबोगरीब जानवरों की स्पीसीज पाई जाती हैं। यहाँ आपको ऐसे क्रीचर्स मिलेंगे जिनके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि इस विशाल जंगल में अभी भी अनगिनत स्पीसीज ऐसी हैं जिनकी खोज तक नहीं हो पाएंगे। अनुमान लगाया जाता है कि लाखों की संख्या में कीड़े मकोड़े, पौधे और छोटे जीव अभी भी जंगल की गहराइयों में छिपे हुए हैं जिनके बारे में मनुष्यों को कोई जानकारी नहीं है।